क्या आप जानते हैं कि इस धरती पर बारिश करने वाला भी पेड़ है? तो शायद आपका जवाब होगा नहीं। तो आज हम आपको बता दें कि अफ्रीका के गर्म क्षेत्र में शमानी सुमन नाम का पेड़ पाया जाता है, जो दिन के समय में अपनी फलियों में पानी को इकट्ठा कर लेता है और शाम को घनी वर्षा के रूप में उस पानी को जमीन पर गिरा देता है। उस क्षेत्र में बसने वाले लोगों के लिए यही पानी का साधन है। इस पेड़ को वर्षा करने वाला पेड़ के नाम से भी जाना जाता है।